बोलो 1500, 1600, 2000 रुपये, 2000 रुपये, 2100 रुपये, बोलो 200, 300, 600, 500, 500, 500, 600, 600 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 700 रुपये, 800 रुपये, 900 रुपये, 900 रुपये, 900 रुपये, 900 रुपये करो गोरिया, बोलो 50 रुपये, 50 रुपये, 50 रुपये, 100 रुपये करो, 1200, 1300, 1400, 1500, 1500, 1600, 1700, 1700 रुपये, 1700 रुपये, 1800 रुपये, 1900 रुपये, 1900 रुपये, 1900 रुपये, 1900 रुपये, 1900 रुपये, 1900 रुपये, 2000 रुपये, 2000 रुपये, 2000 रुपये, 2000 रुपये, 2000 रुपये करो सेला बोलो ये बोलो बाजार 1500, 1500, 1600, 1700, 1800, 1800 रुपये, 1800 रुपये करो ये बोलो 1500, 2000 रुपये, 2500, 2500 रुपये, 2600 रुपये, 2700 रुपये, 2800 रुपये, 2900 रुपये, 3000 रुपये, 3100 रुपये, 3100 रुपये करो 2800 रुपये, 2800 रुपये करो इमामपुरी बोलो 200, 300, 400, 500, 500, 600, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1100 रुपये, 1200 रुपये 1200 रुपये करो 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1800, 1900 रुपये, 1900 रुपये हो गए 1900 रुपये, 1900 रुपये, 1900 रुपये करो सलीम पटेल बोलो 400, 500, 600, 700, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1200, 1300, 1400, 1400 रुपये, 1400 रुपये करो जी बोलो 500 रुपये, 600 रुपये, 700 रुपये, 800 रुपये, 900 रुपये, 1000 रुपये, 1100 रुपये, 1200 रुपये, 1200 रुपये करो जी बोलो ये बोलो जी बोलो 800 रुपये, बोलो 800 रुपये, 900 रुपये, 1000 रुपये, 1100 रुपये, 1200 रुपये, 1300, 1400, 1500, 1600, 1600 रुपये, 1700 रुपये, 1800 रुपये, 1800 रुपये, 1800 रुपये जाने 1800 रुपये, 1800 रुपये करो जापर बोलो 100, 200, 300, 300, 300, 400, 500 दोनों को 100 नहीं दिए कौन सा देना तुमको 100 रुपये 100 रुपये 100 रुपये नको साहब महाराज को लेको लो नहीं वो तो ले पूरा मलियो ये ना पजी 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 600, 700, 700 रुपये 700 रुपये करो यानी माल को मंगती तो अच्छे माला को 2200 रुपये 2200 रुपये 2200 रुपये 2300 रुपये 2300 रुपये करो जी बोलो 100, 200, 300, 400, 400, 500, 500, 600, 700, 800, 800, 800, 800, 800 रुपये तो वसूल करो बोलो 400 रुपये 500, 600, 700, 800, 900, 1000 रुपये दो जनेंगे पहले दे छोड़ो 1000 रुपये दे 1200 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये
1200 रुपये करो, चला 1200 लगा 1800 लगाए 2000 दोनों 1800 लगा 1800 दोनों 2000 रुपये 2200 2300 2400 2400 2500 2500 2600 2600 रुपये 2700 रुपये 2800 रुपये 3000 रुपये 3000 रुपये 3100 रुपये 3100 रुपये 3100 रुपये करो जी 1300 1500 1600 1700 1800 1900 2000 रुपये 2100 2200 2300 2300 रुपये 2400 रुपये 2400 रुपये 2400 रुपये 2500 रुपये 2500 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये झाले 2600 रुपये हो गए 2600 रुपये करो जी एक मलिक साहब करो ₹800 करो ये नहीं क्या चाहिए भाई हमें वो गाड़ी वाला चाहिए कौन सा गाड़ी वाला